वे टू डिजोको वैली जुको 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 डिजोको जुको। वाओ, क्या सीन है, देख रहे हो ना विनोद। वे टू जुको वैली। नीचे से ऊपर पहुंचने में जंगल पहाड़ को चीरते हुए हम लोग पहुंचे, तब जाके ऐसे मनमोहक दृश्य देखने को मिला भाई। 5-10 किलोमीटर चढ़ने के बाद अभी हम लोग जा रहे हैं जुको वैली की ओर। मस्त नज़ारा है, आप लोग देख सकते हैं कितना मस्त नज़ारा है। वाह, यहाँ पहुँच के तो मज़ा ही मज़ा आ गया। वाह, चढ़ते वक्त दर्द और थकान तो जरूर हुआ, लेकिन यहाँ जगह का नाम तो सुकून ही सुकून है यार, मज़ा आ गया। जोहार।